मैं तेरे आखे लग के अल्लाह दियां हद्दां नु छड़ दियां हुदूदुल्लाह दा निफाज जमीन ते ना करा। ए ते बनु मखजूम कबीले दे सरदार फातिमा है, अगर मेरी बेटी फातिमा फातिमा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होती मैं उनका भी हाथ कटने का हुक्म दे देता। और फरमाया ऐसे वजह तो पहले उनका तबाह बर्बाद हो गई कि वो गरीबा नु सदा दिता करते, अमीरा नु सदा नहीं दिता करते सी, उन्हां वास्ते होर कानून कर लिया करते। अगर साडी भी बर्बादी का सबब यही